अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शानदार क्वालिटी में दोस्तों ये कोटा मेल है जो सिर्फ़ और सिर्फ 32,000 रुपये में आएगा आपको। 6 दांत का ये मेल है। जिस किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग डायरेक्टली बात कर सकते हैं दोस्तों आसाराम भाई से। आसाराम भाई का ये नंबर व्हाट्सअप पे अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे या किसी कारण उनका कॉल नहीं लग रहा है तो आप लोग इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सअप कीजिए। तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। आप लोग खुद देखिए, माशाल्लाह चीज़ आप लोगों के सामने है। 6 दांत का मेल है और 60 से 65 केजी समथिंग वज़न है, अंदाज़न वज़न है। वेइंग मशीन पे वज़न नहीं किया हुआ है। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो डायरेक्टली बात कीजिए। 2 मिनट का वीडियो है। वीडियो को आप लोग एंड तक देखिए ताकि आप लोग को हर एंगल में दोस्तों ये बकरे देखने के लिए मिले और इसके बाद जो भी डिसीजन है वो आप लोग ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड शेयर विथ योर ऑल फ्रेंड्स। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों। enjoy the video guys and again don't forget to share and subscribe.